चक्का एमती टंग टंग हो बुलूनी भी ठीक से लाखी जाऊँगी और बाहर जाऊँगी। यही वासर व्यवहार करके रिपेयरिंग कर देखेबी। फेविक्विक दरकार 10 ରୁ 15 टଙ୍କା भितर खर्च हम। पिनटा एमती बाहर पड़ो देखु एपड़ू भाग दूची देखो ये रटा बाहर आदि एपट सेपट न हो गोटे जगह चलिए यहाँ सरू होल अच्छी देखो ये 4टा भितर 3टा खाई जाइए। 3टा देखो बड़ बड़ होल हो 3टा जाक ये गोटिक भल अच्छी देखो होल जो बड़ था ये छोट होगा मन खाଇବା सोडा बासर गुड़ा सब देकी भितर जॉइंट कर देची फिक्स कर देची तो ये खापी हो खापी गला एपटा सीना गोटे पट लगिगला किंतु आउ गोटे पट एपट भाग गला टे असुविधा हम। फ्री भी चलो और ढकड़क भी हेनी देखो आ ढकड़क भी होनी दुई साइड एम रहा ये गैप रहा देखो यहाँ हूँ छोट पिलांकर स्कूटर एटा एमती पेडाल मारिक चलाती छोट पिला माने एम चलाती। तो ये चक्का देखो यार कौन हो देखे दूसरी देखो ये चक्का एमती टंग टंग हो एपटा भी सेमती होपटा भी एमती हो ये 2 पट जाक एमती हो 2 पट जाक खाई जाइए। ये बुलूनी भी ठीक से लाखी जाऊँगी और बाहर जाऊँगी तो भितर पूरा खाई जाइए। या जो होल थाए या भितर जो होल थाए ये होल गुड़ाक एपटे भितर जो थाए से होल खाई पूरा बड़ हो जाइए तो से एमती हो। ये चक्का चेंज न करके ये टाइप चक्का मिलने तो कष्ट चक्का मिले भी बहुत खर्च आसीज तो आपको सेमती केमती रिपेयरिंग करवा सेमती यही सब जिन पुराना जिन सब रही रिपेयरिंग करके देखेबी। तो 2 पट जाक रिपेयरिंग कर देखेबी देखो यहाँ पे खाली वासर नहीं ये वासर व्यवहार करके रिपेयरिंग कर देखेबी। यहाँ कौ साइज वासर नहीं आगू कहि देखूँ तापर आउ गोटे जिन दरकार फेविक्विक दरकार फेविक्विक वासर व्यवहार कर रिपेयरिंग करवा बहुत कम समय बहुत सहज हो 10 ରୁ 15 टଙ୍କା भितर खर्च हम यहाँ रिपेयरिंग हो। तो देखो आगू केमती करवा खोलिया भी बहुत सहज खोलिकी रिपेयरिंग करके मुझे चलैकी भी देखेबी। आपण मैंने जदि वीडियो टी फास्ट टू लास्ट पर्यंत देखुंती आपण मैंने निजे आपको रिपेयरिंग करेंगे सी भी बहुत सहज। तो आप खाली गोटे काम करूँ वीडियो टी फास्ट टू लास्ट पर्यंत देखूँ। आम चैनल ना मिस्टर पीटर तो आम चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल उपर क्लिक करूँ कहीं ये टाइप वीडियो सदाबले चैनल आसो आपने किसी नुआ नुआ शिखिपारे। तो चलते आउ डेरी न करके फटाफट वीडियो स्टार्ट करवा। प्रथम गोटे प्लास नहीं मुनिया प्लास आपण मैंने जेकोसी प्लास नहीं पारे कि संडुआस भी नहीं पारे या पिनटा खोलिया पिनटा प्रथम मुझे चिपी दूसरी तापर यहाँ भाग दवा पिनटा एम बाहर पड़ो देखो बाहर पड़ा तापर वासर गोटे अच्छे वासरटा भाग देची ये कैप अच्छे चक्काटा गोटे जगह रही ये कैपटा दिखाई चक्काटा गोटे जगह रही बुलिब एपट सेपट हलचल न हवाई ये कैपटा थाए। तापर या भितर यहाँ गोटे भांगी जाइए भितर सेपट कैप धरू पछपट जो कैपटा थाए तादर गोटे भांगी जाइए देखो एपट जो गोटे कैप थाए पछपटे यहाँ हूँ यहीटा आउ गोटे वासर अच्छी ये गोटे पाइप टाइप रोटे अच्छी प्लास्टिक ये जो कैपटा देखुंती जोटा आग पटे गोटे था कैप यहाँ पछपटा देखो खंडे छाड़ी जाइए यहाँ आधे थाए यहाँ आधे थाए यहाँ खंडे छाड़ी जाइए पूरा भितर ये थाए यहाँ एम थाए तो भर खंडे पूरा भांगी छाड़ी जाइए तो से चक्काटा ढकढक हो। तो बाहर पटा ठीक अच्छी ये भीतर पटा रिपेयरिंग करवा। तो एथर आउ गोटे प्लास्टिक वासर बाहरला रटा पूरा बाहर पड़ो रटा पूरा एपड़ू भाग दवा देखो ये बाहर पड़ा या भितर भीतरटा भी भांगी जाइए देखो यहाँ भी पूरा खाई जाइए होलटा बड़ हो। तो या मुझे सब भाग दूसरी या पिनटा भाग दरकार नहीं मुझे सेपड़ू भाग दूसरी यहाँ एपड़ू भाग दूसरी देखो ये रटा बाहर आदि तो ये पार्टा यहाँ खाई जाइए तो रिपेयरिंग करवा।
देखंतु केन करबा या भीतर टाइम थाए देखंतु एठी होल अछि गोटी जगह चलिबो एपट सपट न होय कि गोटी जगह चलिया पई एटा सरू होल अछि रे रडटा जो सही होल अछि ये जेमते अछि गाड़ी साथरे जो थला ये जेमते अछि आठारु बहुत मजबूत कर दबा देखंतु केन करबा रिपेयरिंग करके आठारु भी आउरी मजबूत कर दबा आउरी बहुत दिन चलिबो देखंतु ए चारटा भितरु तीनटा खाई जाईची तीनटा देखंतु बड़ बड़ होल होई जाईची तीनटा को ए गोटी को भलो अछि तो मु तीनटा को रिपेयरिंग करबी तीनटा को रिपेयरिंग करिया पई तीनटा वाशर नै छी वाशर साइज टा हम कहि दोची देखंतु होल साइज टा होची 12 नंबर होल रड आराम रे गळ जीवो पूरा सेम रहइबो फ्री रे भी चलिबो तीनटा को वाशर देखंतु यादे देखंतु यादे पसुनी तो टिके बड़ होची वाशर टा तो बड़ होची आकु साइड रे टिके घोरिया पड़िबो साइड रे घोरी के आउटे छोटो करिया पड़िबो छोटो कले आदर पसी जीवो आ देखंतु आकु केम करबा याकु छोटो करिया पई आपण माने फाइल रे कर परिबे फाइल रे घोरी के मु साइंडर मशीन नै छी साइंडर मशीन ने घोरी कर देबी तो देखंतु केम करबा साइड रे टिके केन घोरीबा घोरले एटा छोटो हबो तो एम देखंतु एटा टिके मु घोरी दी साइड एरा टिके छोटो हो गला तो एमती मु तीनटा कर देबी आ दीटा जो अछि दीटा कर देबी कर सारी मु देखौची देखंतु तीनटा को आसर मु टिके घोरी देजी एमती छोटो कर देजी घोरी की देखंतु एसु टिके घोरी देजी घोरी की छोटो कर देजी तो देखंतु यादरे केनते ना फिट हे जिवो देखंतु पूरा फिट हे गला तो ए होलटा कोन हला देखंतु होल जो बड़ थला एबे छोटो हे गला ये वाशर केन फिक्स करिया आदरे केन पूरा जॉइंट करिया देखंतु एमु सब तक आगे लगे दोची वाशर कटे कटे देखंतु एतरे गेला तो हमर तीनटा थला तीनटा को हेला देखंतु ए होलटा केते बड़ थला केते छोटो हेला पूरा बड़ हे थला खाइ की एबे छोटो हेला एबे रा सब फिक्स करिया केन देखंतु मुनै छी खाइबा सोडा कर जागा टिके पके देबा सब कर जागा टिके पके देबा देखंतु सब कर टिके लागिला जेम देख परसंदी लागिला टिके सब कर जागा फेविक्विक नै छी फेविक्विक टिके आदे दे देबा कर जागा देखंतु जेमदी देखुसंदी कर जागा सब फेविक्विक दे दीची एटा जेम्स कली एटा सब जगह आगो खाइबा सोडा रे से कररा दे दिली प्रथमे से खाइबा सोडा ऊपर फेविक्विक ठोपा ठोपा पके दिली से वाशर को ये प्लास्टिक ये पूरा फिक्स हो गला माने ये पूरा गोटे हो गला पूरा लागी गला एतरे एबे एमती ए दीटा को भी एमती कर दोची कर सारी देखौची देखंतु आगु को देखंतु तीनटा को एमती वाशर रोडा सब देकी त भीतर जॉइंट कर देची फिक्स कर देची खाइबा सोडा फेविक्विक देकी तापर एबे एटा त हमर भलो थला गोटे तीनटा को देखंतु केमती हेला देखंतु ए होल जती थला यार होल जती थला ए जोटा भलो अछि ए सब तक होल ए सब सेति के गेला होल जो बड़ बड़ ये थला ए सब से छोटो गेला होलरा एबे से रड धेरे ए सब पूरा माने ठीक से फिटिंग हे जिवो आ ढक ढक होबानी कि भारीबानी फिटिंग करियाटा भी देखंतु फिटिंगटा भी बहुत सहज रे मु बतेबी केमिति फिटिंग कराबो पार्ट गुडा सब को पार्ट सब कोड लागिवो जतक सब पार्ट अछि आदरे सब केमि लगेबा पूरा सहज रे बतेबी देखंतु आगु को देखंतु ए चक्का रे मु फिटिंग कर दो जागा एरा ए चारि गणा थाक अछि आदरे चक्का रे देखंतु एठी हम चारि गणा थाक अछि तो एरा आदरे खापी जिवो देखंतु खापी गेला ए खापी गेला पूरा एथरा बढ़ा के चलिवो एपटा भी सेन कर दबा देखंतु
ये 4 कोणिया थाक अच्छे ये खापी हो देखो ये भी खापी गला आउट जगह फिटिंग करवा देखो ये जगह ये फिटिंग कर दूची यही गला खापी गला एथर भी यहाँ जोटा आमर था आगुरी भल सेटा ये भी खापी गला अबे फिटिंग करी देखई दूची देखो रड गोटे पटे आग वासर लगे गोटे वासर गोटे वासर लगेदेली तापर प्लास्टिक रो वासर गोटे अच्छी लगेदवा तापर चकाटा लगेबा एम लगे देखो एमती रहा ये वासर देदेव एपटे वासरटा देदेली तापर प्लास्टिक रो जो पाइपटा था पाइप टाइप रो गोटे यहाँ देदेवा लगे देती ये देखो गाड़ी कि फिटिंग करवा गाड़ी प्रथम एमती लगे दूची एपटे सीना गोटे पट लगिगला किंतु आउ गोटे पटे एपटे भागला आसू असुविधा हम ये से सहज बाहर एपटे देखो के बाहर करिया एमती बाहर देखो थ्रेड पकईदेला बाहरीगला एथर सेमती जो पाइप टाइप रहा ये गोटे देदेवा वासर गोटे देदेवा तापर चकाटा लगेगा तापर प्लास्टिक गोटे था देदेवा तापर वासरटा गोटे देदेवा एबे पिनटा दबा देखो होगला एबे पिनटा को एमती दी पट को एमती मेली दबा होगला एबे रेडी होगला एबे आ ढकढक हेनी आगे जो ढकढक होता फ्री भी चलो फ्री भी चलो और ढकढक भी हेनी देखो आ ढकढक भी होनी दी साइड देखो दी साइड एम रहा ये गैप रहा गैप रही चकाटा फ्री बुलव ये जो ढकढक होता आ ढकढक होनी पूरा फ्री चलला इनवा ठार भी आहरी मजबूत होगा देखो बढ़िया चलला आ गए मोर वीडियो अच्छी मोटे स्टडी टेबल रिपेयरिंग करी देखी सेटा मु डिस्क्रिप्शन लिंक देदेवी जाकि देखीदेवे यहाँ देख सारापर से भी आपको किसी नुआ शिक्षा मिले आ मो वीडियोस को जातु बहुत प्रकार वीडियो आपको देखा मिले बहुत प्रकार जिनस शिखा मिले जाकि देखो आपण मैंने बहुत प्रकार नॉलेज पाइबे ए नुआ जोगाड़ा केमी लगे मत कमेंट कर जनइबे वीडियो जब भल लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे आम चैनल नाला मिस्टर फिटर तो आम चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल उपर क्लिक करूँ कहीं ये टाइप वीडियो सदाबे चैनल आसो आपने किसी नुआ नुआ शिखिपारे मोर आउ गोटे आईडी अच्छी यूट्यूब फेसबुक आईडी ना हूँ एस क्रिएटिव्स तो से भी जाइए देखूँ आपने किसी नुआ शिखा पाइबे तो से भी जाइए लाइक करूँ फॉलो करूँ स्क्रीन जो वीडियो देखुं से देखी नि से भी आपको किसी नुआ शिखा मिले जाकि देखी नि तो आज भी ये आउ किसी नुआ वीडियो सहित देखा वीडियो संपूर्ण देखी बहुत बहुत धन्यवाद।